होली की व्यवस्था में लगी पुलिस बल को जैसे ही मुखबिर से सूचना मिली कि एक व्यक्ति सज्जन पिता राजा राम नजरपुर को पिस्टल के साथ किसी वारदात की फिराक में देखा है, तो तुरंत ही थाना प्रभारी DL चौहान ने टीम गठित कर उसे दबोच लिया। टीम में ASI राजेंद्र सिंह हाड़ा, गुलाब सिंह, रवि कुशवाहा, प्रदीप जायसवाल, आत्माराम मालवीय, शरीफ खान, कमल मालवीय, मोहनदास बैरागी का विशेष योगदान रहा। चल रहा है, होली के इंतजाम व्यवस्था लगी हुई हैं और आज मुखबिर की सूचना के आधार पर ग्राम नजरपुर बीस रोड फंटे पर एक व्यक्ति सज्जन पिता राजा राम बंजारा निवासी नजरपुर का अवैध रूप से हथियार रखे हुए होने की सूचना पर मैं फोर्स के घेराबंदी करके पकड़ा गया। उसके कब्जे से एक पिस्टल, एक राउंड जब्त किया गया। आरोपी को गिरफ्तार किया जाकर पिस्टल के संबंध में पूछताछ की जा रही है।